सो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे पल्सर 220 की जो टाइमिंग चैन की साउंड आ जाती है उसको हम बिना चेंज किए ये कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं टाइमिंग चैन की साउंड की। तो जैसा कि आप देख रहे हो कि इस गाड़ी में कितनी ही टाइमिंग चैन की साउंड है। ये साउंड आ रही है कितनी टाइमिंग चैन की, तो टिक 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 करके साउंड आ रही है टाइमिंग चैन की। तो इसको आज हम बिना टाइमिंग चैन चेंज किए इसको हम आज इस आवाज़ को हम ठीक करेंगे। तो जैसा कि मैं भी इसको वो खोल के दिखा देता हूँ भी कैसे हम इसको चेक कर सकते हैं कि भाई वाकई ये टाइमिंग चैन की साउंड है कि किसी सीजर गेयर या टैबलेट की है। हम टाइमिंग चैन की कैसे हम श्योर हो सकते हैं कि भाई इसकी टाइमिंग चैन की साउंड ही है। तो जैसा कि मेरे पास ये है कि एडजस्टर टाइमिंग चैन का जो टेंशन है वो बंद करने के लिए ये मैंने बनाया था कि तो आप ब्रीड पेचकस से भी यूज़ कर सकते हो। तो नॉर्मली हमें इसे गाड़ी को स्टार्ट कर लेना है। तो ये वाला बोल्ट है इसको हमने ओपन करना है। तो इसके अंदर ब्रीड पेचकस या कोई भी आपने बनाए हो तो ये चेक करोगे तो ये ऐसा वबलिंग करेगा बीच बीच में जब भी आप रेस दोगे। तो अभी हम इसका एडजस्टर खोलेंगे। तो नॉर्मली ये हमारा एडजस्टर है। तो इसको हमने क्या करना है, यहाँ पर एक बुश या कोई मैग्नेट की जो गोली होती है वो वेल्डिंग करवा दो या कोई भी चीज़ वेल्डिंग करवा दो। तो करवाने के बाद ये टाइमिंग चैन को ज़्यादा थोड़ा सा आगे को धक देगी, तो जिसकी वजह से आपकी टाइमिंग चैन की साउंड थोड़ा कम हो सकती है कुछ टाइम तक के लिए। तो नॉर्मली जैसे ये हमारा इसका था तो ये मैंने यहाँ पर एक बुश है वो वेल्डिंग करवा दिया है। तो अभी हम इसको लगा के हम चेक करेंगे। आप देख रहे हो इसके अंदर जो नॉइज़ थी वो अब जा चुकी है। तो एक छोटी सी वेल्डिंग करवाने की वजह से तो हमने क्या करना है, यहाँ पर एक हमने वेल्डिंग करवा देना कोई बोल्ट या कोई भी इसकी जो लेंथ है वो थोड़ी सी और बढ़ जाए। तो ज़्यादा ना करा देना, नहीं तो आपका एडजस्टर अंदर नहीं जा पाएगा। तो आप थोड़ा सा इतना सा कर दे कि भाई आसानी से अंदर भी चल जाए और एडजस्टर भी थोड़ा ओपन हो जाए। तो थैंक यू सो मच। आप ऐसे भी इसको करके टाइमिंग चैन की आवाज़ को बंद कर सकते हैं।